गाइस, हम लोग आए 1000 लीटर के 2 टैंक इंस्टॉल करने के लिए, 500 लीटर के। ये हमारे मिस्त्री है रमेश जी, और ये हमारा हेल्पर है नया छोटू। छोटू ऊपर देखना, ये लो फना। ये लगाई जा रही है एयर पाइप के लिए। रुकेगी कलम नहीं जब तक जिंदा, मैं मरूंगी तब तक निकला है जिंदा। मुझे लगता है जानती सब हूँ मैं, हार या जीत की होती नहीं चिंता। मैं सुनती हूँ लोगों को ज्यादा नहीं, पर मैं जानती सबके हूँ दिल का। मेरे होते पड़ोसी अमीर जो पैसा